जो गे जोहार और सगुन दाराम पियो भा चैनल रे और तिहिंग दो मिटे दारिंग उदुग पे कना नोआ ची दारे कना कमेंट करते लइंग पे नोआ मिटे घास लेका पे नेल दाड़ेआ एकदम सकाम घास लेका गे मेनाआ नोआ हो मिटे रान कना और अब किचन अब बाड़गे करे गे नोआ दो ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ मेनखान अडी होड़ बाको बड़ाया और तिहिंग नोआ बारे तिंग लय आपेया आरो मिटे नवा जिनिस उदुग पे कना नोआटा जुदी पे उरुमे खान दो जल्दी लय पे और हम वीडियो रे कंटिन्यू तहन लगी जो हो चैनल सब्सक्राइब का पे नोए जे नोआ दारे पे नेलदा नोआ दो तेज पत्ता दारे कना और जो होड़ा किचन रे नोआ दो ᱧᱟᱢᱚᱜ तहना अदो रोहड़ अब दोहो कातना उतु करे को लगावा नोआ मोज फ्लेवर हजु तहना नोआते उतु रे जिल उतु रे और बिरयानी करे और एमान तिया सब्जी करे जो उतु रे बो लगावा और मेडिकली रूप ते को लई कदा नोआ दो अडी मोज गया सर्दी जुकाम रे नोआ ना रसा न्यू लिखान दो गला ना खराश को हो चाबाआ और डॉक्टर को लय कदा नोरे डाइजेस्टिव सिस्टम लगी हो अडी मोज गया और जहाँ मधुमेह रोग बीमारी मेना तकवा उनको को जम लेखन काफ़ी हद तक नोआ कम तक तहना डायबिटीज और स्ट्रेस और एंजाइटी जहाँ प्रॉब्लम मेना तकवा उनको लगी हो अडी मोज गया और नोआटा दारे पे नेलदा नोआ दो घास लेका नेलोग कना नोआ दो को मेता लेमन ग्रास और नोआ ना टेस्ट दो एकदम लेम्बो लेका गे हजु तहना चार चिलका आधा कोटे कते बो लगाव तहना उनका गे नोआ हो कोटे कते लगाव लेकन एकदम लेम्बो ना टेस्ट गे हजु तहना और आयमा हो मेडिकली रूप ते हो आयमा विटामिन को मीना विटामिन सी मीना विटामिन 6 मीना कैल्शियम आयरन मैग्नीशियम जिंक फास्फोरस सोडियम और आयमा रकमा विटामिन को मीना और डाइजेस्टिव सिस्टम लगी दो अडी मोज गया जहाँ लाइ को हासो को अडी आटे कमिया और नोआटा दारे रे नेलोग कना नोआ दो अजवाइन प्लांट को मेताआ और नोआ हो लाइ हासो करे अडी आटे कमी तहना बेरेल सकाम जम लेखान लाइ हासो को चाबा गोदोआ और सो प्लांट लिका हो ओड़ा रे पे दोहो दाड़ेआ और नोआ वीडियो चिलका पे बुझाव किदा तो कमेंट करते लइंग पे और चैनल को सब्सक्राइब करते दोहो का पे ताकि नेक्स्ट वीडियो जब गिंग अपलोड आ तो आपे सेटर गोदोआ मा तो बेखान तिहिंग वीडियो दो उनका गे जतो होगे जोहार बाय बाय टेक केयर।